ओ वाओ, देखो देखो कितने सारे खिलौने। वाओ, आज तो बहुत मजा आएगा। आज तो हम खिलौने खरीदेंगे। और ये देखो हमारे खिलौने वाले भैया, आज हम इनसे खिलौने खरीदेंगे। और देखो दोस्तों, मैं तो अपनी टोकरी भी लेके आया हूँ जिसमें खिलौने भर के ले जाऊंगा। चलो चलो खिलौने का रेट पूछते हैं। अरे रे, ये क्या है? ये तो हाथी है। अरे खिलौने वाले भैया, ये हाथी कितने का है? 2 रुपए का। 2 रुपए का? इतना बड़ा हाथी! वाओ, इसके पेट में तो गोलियां है। और देखो देखो, इसके तो कान कितने बड़े बड़े। चलो चलो इसको चलाते हैं। चलो चलो हाथी राजा। ओहो, हाथी राजा तो बहुत अच्छे हैं। देखो देखो, उनके पेट में गोलियां चल रही है। वाओ, चलो चलो इसको रख लेते हैं। बहुत अच्छे हाथी राजा, तुम आराम से यहाँ बैठो। अब हम कौन सा खरीदेंगे? ये देखो, ये क्या है? ये देखो, ये तो हमारा कबूतर है। अरे खिलौने वाले भैया, ये कबूतर कितने का है? 1 रुपए का। 1 रुपए का? वाओ, कितना अच्छा कबूतर है। चलो चलो इसको चलाते हैं, इसकी चाबी यहाँ से भरते हैं। चलो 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 चलो। और ये देखो, हमारा कबूतर कितना अच्छा चल रहा है। वाओ, चलो चलो कबूतर, तुम जल्दी से चल के टोकरी में आ जाओ। ये देखो, अब क्या खरीदे? अब क्या खरीदे? ओहो, ये क्या है? ये तो डोरेमोन है, ढोलक वाला। चलो चलो ढोलक वाले डोरेमोन को पूछते हैं, ये कितने का भैया? 3 रुपए का। 3 रुपए का? वाह, इसके पास तो ढोलक है। चलो चलो ढोलक बजाते हैं। चलो चलो ढोलक बजाओ बजाओ बजाओ। ओहो, नहीं बजा रहे। चलो दोबारा से बजाते हैं। ये देखो, चाबी जोर से भरेंगे और बजाएगा। बजाओ बजाओ। वाह, बहुत अच्छे। चलो चलो तुम भी आ जाओ हमारी टोकरी के अंदर। वाह गाइस, देखो देखो कितने सारे खिलौने। अब मैं कौन सा खिलौना खरीदूंगा? ये देखो, एरोप्लेन। खिलौने वाले भैया, वो एरोप्लेन देना तो मेरे को। ये देखो, कितना प्यारा एरोप्लेन है ये। खिलौने वाले भैया, ये कितने का है ये? 3 रुपए का। 3 रुपए का ये एरोप्लेन? वाह, बहुत अच्छा है। चलो चलो इसको उड़ाते हैं। ये देखो हमारा एरोप्लेन कैसे उड़ता है। और ये देखो, हमारा एरोप्लेन उड़ के हमारी टोकरी में चला गया। वाह, अब क्या खरीदे? ओहो, वो देखो, वो हमें कार चाहिए। खिलौने वाले भैया, कार देना तो। ये लो। ओहो, कितनी बढ़िया कार! इसमें तो डॉल भी बैठी हुई है। भैया भैया, ये कितने का है ये? 5 रुपए का। 5 रुपए का? चलो चलो इसको चलाते हैं। ओहो, इसकी तो गुड़िया गिर गई। चलो चलो इसको अंदर रखते हैं, इसके अंदर। ये देखो, तुम इसमें बैठ जाओ। अब हम ये गाड़ी चलाएंगे। चलो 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 चलो। ओहो वाह, बहुत तेज है। चलो चलो टोकरी में आ जाओ तुम जल्दी से। आप क्या खरीदे? ओहो, ये देखो, ये देखो कितने सारे खिलौने। ओ, कितने सारे कंचे। चलो चलो इस कंचे का रेट पूछते हैं। ये कितने का है भैया? 10 रुपए का। 10 रुपए का? वाह, इतने सारे कंचे। ओहो, कितने अच्छे हैं। चलो चलो इसको रख लेते हैं, बाद में खेलेंगे इससे। ओहो, अब क्या खरीदे हैं? ये देखो कितने सारे खिलौने। वो देखो, डोगी भी है, डोरेमोन स्कूटी वाला। अब क्या खरीदे? ओ, ये तो रिमोट वाली कार है। चलो चलो इसका रेट पूछते हैं। भैया भैया, ये कितने का है ये? 5 रुपए का। 5 रुपए का? रिमोट वाला कार, इसका रिमोट भी है यहाँ पे। चलो चलो इसको ऑन करके देखते हैं, ये कहाँ से ऑन होती है। ये देखो, यहाँ से ऑन हो गई। वाह, ये देखो, इसमें तो लाइट जल रही है। चलो चलो इसको ऑन करते हैं। चलो चलो चलाओ। ओहो, ये देखो कितनी फास्ट चलती है हमारी। ओ, टक्कर मार दिया सुपरमैन को। चलो चलो आगे आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। ओ वाह, बहुत अच्छे। चलो चलो तुमको अंदर रख लेते हैं। वाह, ओहो, ये देखो कितने सारे खिलौने। ये देखो, डोगी तो गर्दन हिला रहा है। चलो चलो इसका रेट पूछते हैं। खिलौने वाले भैया, ये डोगी कितने का है? 1 रुपए का। 1 रुपए का? ये देखो, इसकी तो गर्दन हिलाता है ये तो। ओ, ये तो गर्दन हिला रहा है। चलो चलो जल्दी से तुम आ जाओ हमारे टोकरी में। और ये देखो, हमारे पास दो दो बुलेट ट्रेन है। चलो चलो कौन सा खरीदे? ये तो बहुत अच्छा लग रहा है, ये तो बड़ा वाला है। इसका रेट पूछते हैं। खिलौने वाले भैया, ये कितने का है? 15 रुपए का। 15 रुपए का? चलो चलो इसको ऑन करके देखते हैं। वाह, ये देखो हमारी बुलेट चल रही है। अरे रे, ये तो अटक अटक के चलती है। चलो चलो ले लेते हैं इसको। चलो चलो तुम यहाँ से रुक जाओ। वाह, चलो चलो इसको टोकरी में रख लेते हैं उठा के। आ जाओ हमारी टोकरी में आ जाओ जल्दी से। अरे अब क्या खरीदे? ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। मुझे तो जेसीबी चाहिए, वो देना भैया, जेसीबी देना हमको। ओ वाह, कितना प्यारा जेसीबी है। और इसके साथ वाला गुड्डा भी दे दो। ये लो। वाह, बहुत अच्छे। चलो चलो इसका रेट पूछते हैं। भैया, ये कितने का है ये? 5 रुपए का। 5 रुपए का? इसके साथ गुड्डा भी फ्री है। हाँ। चलो चलो इसको बैठाते हैं इस पे और इसको चलाते हैं।
चलो चलो चल जा चल जा। चलो चलो गुड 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 गुड। ओ वाह कितना बढ़िया चलता है ये तो। चलो चलो जल्दी से टोकरी में आ जाओ। ये देखो दोस्तों हमारी तो टोकरी भर चुकी है। और अब क्या खरीदें, इतने सारे खिलौने अभी भी बाकी हैं। ओहो मुझे तो ये पिस्तौल बहुत अच्छी लग रही है। अरे भैया ये कितने की है? 1 रुपए की। 1 रुपए की। चलो चलो इसको पिस्तौल चलाते। और ये देखो हमारे सामने डायनासोर भी, इसको गोली मारते। मारो। ओ ये तो पहले ही गिर गया। बहुत अच्छे। अरे अरे तुम आ जाओ जल्दी से हमारी टोकरी पे। और इतने सारे खिलौने में अब क्या खरीदे? मुझे तो क्या खरीदना चाहिए? ओहो ये देखो रोड रोलर। भैया भैया ये कितने का है ये? 2 रुपए का। 2 रुपए का। चलो चलो इसको चलाते हैं। ये देखो हमारा रोड रोलर कितना बढ़िया चलता है। और ये हमारा रोड भी बनाएगा। वाह चलो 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 चलो। बहुत अच्छे। आज हमारी टोकरी में ये देखो दोस्तों अभी भी बहुत सारे खिलौने लेने बाकी हैं। ये देखो बच्चों का झुंड। ये देखो डायनासोर भी है हमारे पास तो। और ये देखो वो बाबू कितना बढ़िया लग रहा है। चलो चलो उसको खरीदते हैं। भैया भैया वो देना तो। ये लो। ओहो इसकी टोपी भी दो जल्दी से हमारे को। ये ये लो। देखो हमारी टोपी दो, इसको रखेंगे इसको। और ये कितने का है ये? ये 2 रुपए का है। 2 रुपए का। ये बाबू वाह कितना अच्छा है, बहुत बढ़िया। चलो चलो तुमको यहाँ बैठा देते, अब तुम हमारे पास रहना। और अब क्या खरीदे? ये देखो हमारे पास क्या है ये तो स्कूटर वाला पिग है। वाह कितना प्यारा है। ये कितने का भैया? 1 रुपए का। 1 रुपए का। देखो देखो ये तो पिग स्कूटी में बैठा हुआ है। चलो चलो इसको चलाते हैं। ये देखो कितना प्यारा चलता है। वाह कहाँ चले गए तुम? चलो चलो जल्दी से आ जाओ हमारी टोकरी में। और अब क्या खरीदें? ओ ये देखो ये तो एक और स्कूटी वाला हमारे पास डोरेमोन है। ये कितने का भैया? 2 रुपए का। 2 रुपए का। चलो चलो इसको भी चलाते हैं। ये देखो ये तो ऐसे चलता है, स्कूटी में बैठा हुआ है। ये देखो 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 कहाँ टकरा गया। चलो चलो तुम आ जाओ यहाँ पे हमारे पास। और ये देखो वो देखो बुलेट ट्रेन। चलो चलो बुलेट ट्रेन लेते हैं। भैया भैया वो बुलेट ट्रेन दिखाने दो। ये लो। ये देखो हमारे पास कितनी अच्छी बुलेट ट्रेन है। ये कितने की है? 5 रुपए की। 5 रुपए की इतनी बड़ी बुलेट ट्रेन। वाह चलो चलो इसको चलाते हैं। ये देखो यहाँ से ये ऑन होती है और चल जाओ यहाँ से। वाह देखो देखो कितना अच्छा चलता है। ये तो सबको टक्कर मार देगा। ये देखो ये तो सबको टक्कर मार रहा है। वाह अरे अरे कहाँ जा रहे हो तुम? यहाँ पे आ जाओ जल्दी से जल्दी से। ये देखो हमारी बुलेट ट्रेन कितनी अच्छी चल रही है। ओ बहुत अच्छे। तुम तो टक्कर ही मारते रहते हो। चलो चलो तुमको बंद कर देते हैं, वरना तुम सबको टक्कर मार दोगे। चलो चलो तुम यहाँ से बंद हो जाओ। अब तुमको टोकरी में रख लेते हैं। यहाँ पे आ जाओ। अब क्या खरीदें? ये देखो हमारे पे तो डक है। चलो चलो इस डक का रेट पूछते हैं। जल्दी से डक देना भैया तो। ये लो। ओहो कितना प्यारा डक है। ये डक कितने का है? 2 रुपए का। 2 रुपए का। ये तो डांस करने वाला डक है। चलो चलो इसको डांस कराते हैं। ये देखो इसको हम चलाते हैं। ओह आओ कितना अच्छा नाच रहा है तो, बहुत अच्छे। अरे रे तुम तो बहुत अच्छा नाचते हो। तुम्हारी तो आंखें घूम रही हैं और तुम भी घूम रहे हो। ओहो बहुत अच्छे बहुत अच्छे। ऐसे ही चलते रहो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। चलो चलो इसको बंद कर देते हैं। वाह बहुत अच्छे। आ जाओ तुम बंद हो जाओ।